हॉलीवुड की फिल्म्स देखने के बाद हम सब बिलीव कर चुके हैं कि टीरेक्स की आवाज सुनने में असल में कुछ ऐसी लगती होगी। लेकिन उनके वॉइस बॉक्स को लेकर जो नई फॉसिल डिस्कवरीज हुई हैं, उन्हें नजर में रखते हुए साइंटिस्ट ने रेक्स की आवाज को रिक्रिएट किया है, जो कि सुनने में कुछ ऐसी लगती हैं।